अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर जी सिद्दीकी। नाज़रीन, पास क्या होता है कि मरीज़ को अचानक हिचकियाँ आने लगती हैं और ये हिचकियाँ फिर रुकने का नाम नहीं लेती, जिसकी वजह से मरीज़ बहुत ज़्यादा परेशानी के आलम में होता है। और होता क्या है कि फिर वो रोज़ाना किसी खाने के बाद या किसी एक मखसूस टाइम में उसे हिचकियाँ आना शुरू होती हैं, जिसकी वजह से उसे बहुत परेशानी उठाना पड़ती है। हम आपको एक ऐसी मेडिसिन बता रहे हैं जिन मरीज़ों को हिचकी ज़्यादा आने की बीमारी है, वो इस मेडिसिन के इस्तेमाल से हिचकी आने की बीमारी से निजात हासिल कर सकते हैं और अपनी सेहत को तरफ दोबारा लौट आएंगे, नॉर्मल तौर पर वो ज़िंदगी गुजारने लगेंगे। तो आइए आप मेडिसिन नोट कर लीजिए। सल्फ्यूरिक एसिड 30 पावर। सल्फ्यूरिक एसिड 30 पावर के 5 कतरे आधे कप पानी में 4 टाइम रोज़ाना इस्तेमाल करने से, यानी सुबह, दोपहर, शाम और रात को इस्तेमाल करने से हिचकियों की बीमारी से निजात मिल जाती है। इजाज़त दीजिएगा। आप YouTube चैनल में अल्फा हेल्थ एंड केयर क्लिनिक लिख के सिंपल सर्च पर क्लिक करेंगे तो आप हमारे चैनल के तमाम प्रोग्राम्स को देख सकते हैं। सिंपल आप वीडियो पे जाके क्लिक करें तो तमाम प्रोग्राम आपके सामने आ जाएंगे। अपनी बीमारी के मुताबिक प्रोग्राम को देखें, उसमें दी गई प्रिस्क्रिप्शन को इस्तेमाल करके इस्तिफादा हासिल करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और गूगल प्लस के ऊपर। आइए नाज़रीन, इस प्रोग्राम की तरफ चलते हैं।